पागल हो गया है। पागल हो गया है कोई जो टीआरपी लेने आ जाते हैं यार। उठो भाई उठो, घर नहीं है तुम्हारा ये। क्या मुझे तो बोलना ही मत था। मेरे बॉडीगार्ड भी बहुत ही आपसे ब्रांडेड ही पहनते हैं। अरे शेमड़ी अलग पकाने लगती यार। अरे क्या घर नहीं, रात भर एक तो सोने नहीं दिया, उधर से खराटे मार रही है वो लड़कियां। हमको तो तुम्हारी कुछ वजह नहीं से हम आवाज लोग नहीं आया। सो पाए। तुम सबको झुक के रहना पड़ेगा मेरे सामने। पहले झुक के अपना चड्डी देख ले तू पहले। चड्डी नहीं मिल रही मेरे को चड्डी दो। बिग बॉस मेरी चड्डी कहाँ है? बिग बॉस, आज सुबह भाई बिग बॉस। हम उसकी वजह से हम लोग नहीं सो पाए रात भर। तुम इधर 7 किलोमीटर दूर सो रहे हो, तुमको क्या आवाज?